क्या आप जानते हो, अमेजोनियन फॉरेस्ट 1 अरब एकड़ में फैला हुआ है, जिसमें ब्राजील, वेनेजुएला, कोलंबिया, इक्वाडोर और पेरू के पूर्वी क्षेत्र शामिल हैं। यदि अमेजोनिया एक देश होता, तो यह दुनिया का 9वां सबसे बड़ा देश होता। अमेजोन फॉरेस्ट को हमारे ग्रह के फेफड़े के रूप में वर्णित किया गया है क्योंकि विश्व की 20% से अधिक ऑक्सीजन अमेजोन फॉरेस्ट में उत्पन्न होती है। दुनिया की पौधों, जानवरों और कीड़ों की अनुमानित 10 मिलियन प्रजातियों में से आधे से अधिक उष्णकटिबंधीय अमेजोन जंगल में रहते हैं और दुनिया का 5वां ताजा पानी अमेजन बेसिन में है। इस जंगल में कम से कम 3000 फल पाए जाते हैं। इनमें से केवल 200 ही पश्चिमी दुनिया में उपयोग में लेते हैं। ऐसे ही और फैक्ट जानने में अगर दिलचस्पी रखते हो तो इमेंस लेजेंड्स को फॉलो जरूर करें।